आकाशगंगा कहानी का नाम तारों के साथ। रात की हवा में ठंडक कुछ ज्यादा थी, लेकिन उसका चेहरा देखकर मन और भी सिहर गया। मैं छत पर अकेला बैठा था और वो अचानक आ गई। बिना कुछ कहे बस आकर वहीं बैठ गई जहां कभी हम घंटों तारों को देखा करते थे। आज वो पुरानी छत भी कुछ अलग सी लग रही थी, शायद इसलिए कि हम दोनों अब पहले जैसे नहीं रहे। बहुत साल हो गए, उसने कहा। मैंने उसकी तरफ देखा, उसकी आंखों में वैसी ही चमक थी जैसी किसी टूटा तारा छोड़ता है, तेज लेकिन चुप। हाँ, मैंने बस इतना ही कहा। तारों से हमारा रिश्ता बचपन से था। वो तारे गिनना चाहती थी और मैं हर बार गिनती बिगाड़ देता था ताकि वो बार बार शुरू करे। वो गुस्सा होती और मैं हंसता। फिर एक दिन उसकी गिनती पूरी हुई और मैं चुप रह गया। उसी दिन मुझे एहसास हुआ, ये सिर्फ तारे नहीं हैं, ये हमारी कहानी है। वो हर रात उनसे बातें करती थी और मैं उसे देखते हुए उनसे प्यार करता था। एक दिन मैंने उससे पूछा था, अगर मैं टूट जाऊं क्या तुम दुआ बनोगी? उसने मुस्कुराकर कहा था, अगर तू टूटेगा मैं भी साथ टूट जाऊंगी। पर वक्त बड़ा अजीब होता है। वो वादे जो तारों के नीचे किए जाते हैं सुबह की धूप में मुरझा जाते हैं। हम बिछड़ गए, कोई लड़ाई नहीं, कोई आंसू नहीं, बस एक लंबी चुप्पी और फिर एक खाली छत बची। शायद कुछ रिश्ते खत्म नहीं होते, वो बस थम जाते हैं, तारों की तरह जो दिखते तो हैं लेकिन वो रोशनी सालों पुरानी होती है। आज इतने सालों बाद वो फिर उसी छत पर आई थी। तुझे याद है, तू कहा करता था कि एक दिन हम दोनों तारे बनेंगे। उसकी आवाज में काम थी। याद है? मैंने गर्दन झुका ली। क्या तुझे लगता है तारे अकेले होते हैं? मैं चुप रहा। उसने आसमान की तरफ देखा, एक टूटा तारा निकला। क्या मांगोगे? उसने पूछा। मैंने कहा, वही जो हमेशा मांगता हूँ, तुझे। उसकी आंखें भीग गईं, मगर वो मुस्कुराए। वो मुस्कान वैसी ही थी, अधूरी पर साफ। पर अब हम पहले जैसे नहीं हैं। वक्त ने बहुत कुछ बदल दिया है, उसने धीरे से कहा। तारे भी तो बदलते हैं, कुछ जलते हैं, कुछ बुझ जाते हैं, फिर भी आसमान वही रहता है। मैंने देखा, वो हाथ में वही पुराना पसंद डायरी लिए हुए थी जिसमें वो बचपन से तारों के नाम रखती थी। इसमें अब भी तेरे नाम के आगे तारा बना है, उसने कहा। हम दोनों फिर चुप हो गए। उस रात आसमान साफ था, तारे जैसे हमारी बातों के गवाह बनकर चमक रहे थे। मैंने पूछा, क्या हम फिर से? वो बोली, नहीं, अब वो हम नहीं रहा। अब बस मैं और तू है, लेकिन यादों में हमेशा एक साथ। फिर उसने मेरी ओर देखा और बोली, मैं अब हर रात तुझे वहीं खोजूंगी तारों के साथ। वो उठी और धीरे धीरे सीढ़ियां उतर गई। मैं वहीं बैठा रहा। आसमान से एक और तारा टूटा। इस बार मैंने कुछ नहीं मांगा, क्योंकि कुछ दुआएं पूरी नहीं होती, वो बस हमेशा आसमान में चमकती रहती हैं। तारों के साथ। रात अब और भी शांत हो गई थी। उसके जाने के बाद छत पर बस मैं और वो टूटा तारा बचे थे। मैं वहीं बैठा रहा। हवा कुछ कह रही थी, जैसे उसकी आवाज हवा में घुली हो और वो बार बार दोहराती हो, मैं अब हर रात तुझे वहीं खोजूंगी तारों के साथ। अचानक मेरे पैरों के पास कुछ गिरा। वो वही डायरी थी जो उसके हाथ में थी। शायद जाते जाते गिर गई, या शायद जानबूझकर छोड़ गई। मैंने कांपते हाथों से उसे उठाया। हर पन्ना पुराने वक्त से लिपटा था। उस पर अब भी उसकी खुशबू थी, वही हल्की सी चंदन जैसी जो पहली बारिश के बाद मिट्टी से आती है। ओपन बुक डायरी का पहला पन्ना। हर तारे का नाम है मेरे पास, पर तू सबसे खास है। तेरा नाम नहीं लिखा क्योंकि तुझे मैं खोना नहीं चाहती। नाम लिखती तो तुझसे जुदा हो जाती। मेरी आंखें दबा गईं। मैंने वही महसूस किया जो कभी कह नहीं सका, वो मुझे समझती थी, बहुत गहराई तक। ओपन बुक दूसरा पन्ना। आज तू पहली बार चुप था। तारे टूटे, मैंने दुआ मांगी, वो बोले, पर तू बस मुझे देखता रहा। शायद कभी चुप रहना भी इजहार होता है। मैं हंसा, वही छोटी सी हंसी जो सीने में चुभती है। उस दिन मैं बोल नहीं सका क्योंकि मैं डरता था कि अगर बोल दिया तो टूट जाऊंगा। ओपन बुक तीसरा पन्ना। कभी कभी सोचती हूँ, क्या तारे सच में दूर होते हैं, या बस हम उन्हें देखने से डरते हैं। वो पन्ना फट चुका था, जैसे कोई पल बीत चुका हो, लेकिन लिखावट अब भी उतनी ही साफ थी, जैसे हर अक्षर उसकी रूह से निकला हो। मैंने डायरी को सीने से लगा लिया। अब समझ आया वो मुझे हर रात क्यों तारों में खोजती है, क्योंकि वो जानती है मैं वहीं रहता हूँ, उसी छत पर, उन्हीं चुप्पियों में। उस रात मैं सोया नहीं। मैंने हर पन्ना पढ़ा और हर शब्द जैसे मेरे लिए था। उल्का अगली रात मैं फिर उसी छत पर गया। इस बार मैंने डायरी साथ ली और एक नया पन्ना जोड़ा। आज तुझे पढ़ा जैसे तारे पढ़ता हूँ। अब समझा, तू गई नहीं थी, तू बस मेरी चुप्पियों में घर कर गई थी। तारों से बात करना अब आदत बन गई थी। मैं हर रात उससे कहता, आज एक तारा तू रख ले और एक मैं, ताकि जब हम बिछड़े भी तो आसमान आधा तेरा आधा मेरा है। कहते हैं मोहब्बत कब्र नहीं होती, वो बस किसी किताब में चुप रह जाती है। और मैंने उस चुप्पी को एक नाम दिया, चुप्पियों की किताब।
वो रात भी आई जब तारे चमक तो रहे थे लेकिन चुप थे। मैं हर रोज की तरह छत पर था और अब तो डायरी मेरी सबसे बड़ी संगिनी बन चुकी थी। हर रात एक नया पन्ना जुड़ता, कभी यादों का, कभी पछतावे का, कभी उसकी हंसी का। लेकिन उस रात कुछ अलग था। हंसिया चांद, हवा भारी थी, तारे अपने रंग में नहीं थे और चांद जैसे कुछ छिपा रहा हो। मेरे फोन की स्क्रीन अचानक चमकी। कॉल फ्रॉम आरोही। मैंने घबरा कर देखा। आरोही, वही लड़की जो इन तारों की पहली कहानी थी, जिसके जाने से सब रुक गया था। वो आज अचानक फोन पर। हाथ कांपने लगे। कॉल उठाया, आवाज आई, तू अब भी वही है। मैं चुप रहा। मुझे पता था उसने खुद ही जवाब दे दिया। फोन बात बहुत देर चली। उसने बताया, आज शादी है मेरी। मेरे अंदर कुछ टूट गया। लेकिन आखिरी बार मैं तुझसे मिलना चाहती थी। एक बार, बस एक बार, उसी छत पर। आकाशगंगा वही रात। मैंने अपनी डायरी बंद की। तारों से कहा, आज कुछ मत कहना, बस देखना, क्योंकि आज आखिरी मुलाकात है। वो आए, सादी सी साड़ी में, बिना किसी बनावट के, अब भी वैसी ही जैसी पहली बार तारों के नीचे मिली थी। हम दोनों कुछ देर बैठे रहे। तुझे नहीं लगता हम कुछ और बन सकते थे? उसने पूछा। हम कुछ और थे ही नहीं, मैंने कहा। हम तो बस तारे थे, चमकते हुए, पर एक दूसरे से बहुत दूर। उसकी आंखों में आंसू थे लेकिन चेहरा मुस्कुराता रहा। शादी कर रही हूँ, पर शायद वहाँ भी तुझे ही ढूंढती रहूं। उसने कहा। आकाशगंगा फिर एक तारा टूटा। दुआ मांग, मैंने कहा। उसने आंखें बंद की। तू मांग ले इस बार। मैंने कहा, मैं कुछ नहीं मांगता अब, बस इतना चाहता हूँ कि जब तारे चुप हों तू मुझे उनमें सुन पाए। फिर वो चली गई। इस बार उसकी डायरी मेरे पास नहीं रही। उसकी साड़ी की हवा में अब वो चांद की गंध नहीं रही, पर उसकी आवाज अब मेरे तारे बन चुकी थी। नोटबुक मैंने अपनी डायरी में लिखा, कुछ रिश्ते तारे होते हैं, आसमान पर नहीं, दिल में टूटते हैं, शोर नहीं करते, बस हमेशा के लिए चुप हो जाते हैं। उस रात के बाद तारे अब भी चमकते हैं, पर अब वो चुप रहते